Assalamu alaikum, students of class 6. Today we start our new topic which is natural disasters. सबसे पहले हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम जानें कि नेचुरल डिज़ास्टर होते क्या हैं। नेचुरल डिज़ास्टर कहा जाता है कुदरती आफात को। वो आफात आफात आफत की जमा है, ठीक है। अब आफत किसको कहते हैं? जो कुदरत की तरफ से कोई ना कोई हमें परेशानी का सामना हो। Natural disaster mean any natural phenomena which may cause loss of life and property। कोई भी ऐसा कुदरती मुजाहरा जिसकी वजह से इंसानों की ज़िंदगी या उनकी प्रॉपर्टी कोई भी ज़मीन हो सकती है उसको नुकसान पहुँचे, फॉर मैन इज़ कॉल्ड नेचुरल डिज़ास्टर। तो उसको नेचुरल डिज़ास्टर कहा जाता है। नेचुरल फिनोमिना विच कॉज डिस्ट्रक्शन फॉर मैनकाइंड। नेचुरल फिनोमिना वो होता है जिसकी वजह से इंसान के कामों में मुदाखलत होती है और उसने जो चीज़ें बनाई होती हैं उसमें तोड़ फोड़ हो जाती है। जैसे कि आपके सामने यहाँ पर पिक्चर में डिफरेंट टाइप्स के नेचुरल डिज़ास्टर्स बताए गए हैं। उसकी कुछ एग्जांपल्स आपके सामने है नेचुरल डिज़ास्टर की, जिसमें अर्थक्वेक्स यानी कि ज़लज़ले, वोल्केनिक एरप्शन, आतिशफ़शां का फटना, सुनामी, समंदर की लहरों में तूफ़ान आना, लैंडस्लाइड्स, पहाड़ जो टुकड़ों में डिवाइड होकर ऊपर से नीचे की तरफ गिरते हैं, फ्लड्स, सैलाब, ड्रॉट्स यानी कि खुश्क साली। दीज आर द मेन एग्जाम्पल्स ऑफ नेचुरल डिज़ास्टर। आज के टॉपिक में इन तमाम नेचुरल डिज़ास्टर्स के जो इंसानी ज़िंदगी पर असरात हैं, हम उन इम्पैक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे बाय वन। अब इसमें सबसे पहले हम इफ़ेक्ट्स ऑफ फ्लड्स। फ्लड क्या है? फ्लडिंग इज़ एन ओवरफ्लो ऑफ वाटर ऑन टू लैंड दैट इज़ नॉर्मली ड्राई। खुश्की का वो हिस्सा जो आम रूटीन में खुश्क रहता है, लेकिन जब दरियाओं में पानी का जो फ़्लो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और वो पानी दरिया के अंदर रहने के बजाय उस ज़मीन की तरफ आ जाता है, तो उसको फ्लड कहा जाता है। अब इसके अफेक्ट्स क्या क्या हैं? फ्लड कॉज डैमेज टू क्रॉप्स। फ्लड हमारे क्रॉप्स को, खेतों को ख़त्म कर देता है, डैमेज तबाह कर देता है। फ्लड कॉज ग्रेट लॉस ऑफ लाइफ्स एंड प्रॉपर्टी। फ्लड की वजह से हमारी ज़िंदगियों का, हमारी प्रॉपर्टी पर बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। द फ्लड्स ऑफ 1947 एंड 1988, 2010 एंड 2022 इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान caused great loss of lives and property and crops in many parts of country, particularly in Punjab, Sindh, KP, Balochistan, Azad Jammu and Kashmir, and in Gilgit-Baltistan. 1947, 1988, 2010 एंड 2022 में डिफरेंट पाकिस्तान के इलाकों में, जिसमें मेजर जो थे पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, यहाँ मेजर सैलाब आए थे कि जिसकी वजह से लोगों की जान माल और खेतों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वी हैव इफेक्ट्स ऑफ लैंडस्लाइड्स। लैंडस्लाइड्स क्या होता है कि पहाड़ों के ऊपर से बड़े बड़े टुकड़े जो होते हैं वो अचानक या स्लो मूवमेंट में चलते हुए ज़मीन पर गिर जाते हैं और उसकी वजह से बहुत से लोगों का जानी नुकसान होता है। सडन और स्लो मूवमेंट ऑफ सॉइल लेयर अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी इज़ नोन एज लैंडस्लाइड्स। इसके अफेक्ट्स क्या क्या है? लैंडस्लाइड्स आर कॉमन फिनोमिना इन माउंटेनियस एरिया विच रिजल्ट्स इन ब्लॉकिंग ऑफ रोड। ये ज़्यादातर कहाँ पे होता है? पहाड़ी इलाकों की तरफ होता है। जब पहाड़ के ऊपर से पत्थर गिरता है, गिरने की वजह से वो रोड जो है वो ब्लॉक हो जाता है। नेक्स्ट आ जाता है लैंडस्लाइड्स डैमेज द इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक रोड, रेलवे। अब वही पत्थर जब गिरेंगे तो रोड भी डैमेज होगा, हमारे रेलवेज, अगर वहाँ से कोई रेल की पटरी गुजरी होगी तो वो भी डैमेज होगी। लैंडस्लाइड्स में कॉज लॉस ऑफ प्रॉपर्टी एंड लाइफ। इसमें भी ज़िंदगी और माल का खतरा होता है। तो नेक्स्ट वी लर्न अबाउट इफेक्ट्स ऑफ अर्थक्वेक। अर्थक्वेक क्या होता है? जलजला आना। जलजला आने के वक्त क्या होता है कि ज़मीन का जो क्रस्ट होता है वो शेक करने लग जाता है। The shake of earth crust due to seismic waves is known as earthquake. Earthquakes develop cracks in earth crust that leads to loss of soil, crops and infrastructure. अब जलजले आने की वजह से क्या होता है कि हमारी ज़मीन जो होती है वो फट जाती है। उसके फटने की वजह से मिट्टी का भी नुकसान, जो अच्छी क्वालिटी की सॉइल होती है वो भी डैमेज हो जाती है, क्रॉप्स हमारी डैमेज हो जाती हैं और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि रोड और रेलवे वो डैमेज हो जाते हैं। स्वेयर अर्थक्वेक्स में कॉज थाउजेंड्स ऑफ कैजुअलिटी। कैजुअलिटी का मतलब बहुत ज़्यादा हादसात का सामना करना पड़ता है हमें। हादसात से मुराद माली और जानी नुकसान दोनों तरह का होता है। डैम्स में भी क्रैक्ड डैम्स, जाहिर सी बात है जब ज़मीन के अंदर जलजला आएगा तो वो डैम्स को भी क्रैक करेगा और उस क्रैक की वजह से फ्लड भी आ सकते हैं।
वी नो अबाउट द अफेक्ट्स ऑफ वॉल्केनिज्म। वॉल्केनिज्म क्या होता है कि आतिशफशां का फटना। eruption of magma from the earth's crust is known as volcanism. Hot lava enters in some settlements and destroy everything there. इसमें क्या होता है कि हॉट लावा जो होता है ज़मीन के अंदर से जो गर्म मवाद निकलता है वो जब ज़मीन की तरफ आने लगता है और उसके रास्ते में जो भी आते हैं, क्रॉप्स आते हैं, घर आते हैं, सड़कें आती हैं या कम्युनिकेशन का कोई भी सिस्टम आता है, तो वो उसकी वजह से वो सब कुछ जलकर राख हो जाता है। वॉल्केनिक एक्टिविटी जनरेट टन्स ऑफ डस्ट एंड रॉक पार्टिकल्स विच कॉज क्लाइमेटिक एंड इन्वायरमेंटल डिस्टर्बेंस। अब इसकी वजह से क्या होगा कि जब जाहिर सी बात है धुआं उठेगा तो धुएं के उठने की वजह से हमारा जो इन्वायरमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा। वॉल्केनिज्म प्ले वाइटल रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ सर्टन रॉक्स। और लेकिन इसका एक फ़ायदा है कि इसकी वजह से जो इग्नियस रॉक्स हैं हमारे वो बनते हैं। हमारे जो इग्नियस रॉक्स के बारे में हमने चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा था, तो वो सारा जो फॉर्मेशन का सिस्टम है वो वॉल्केनिज्म से ही होता है। तो नेक्स्ट आर टॉपिक इज़ अफेक्ट्स ऑफ फेमिन्स एंड ड्रॉट्स। फेमिन कहा जाता है कहत को। कहत वो सिचुएशन होती है जहाँ पर आपके पास खाने पीने का सामान ख़त्म हो चुका होता है और आपके पास खुश्क साली का एक तरफ खुश्क साली है और दूसरी तरफ आपके पास कहत पड़ चुका है। एब्सेंस ऑफ रेनफॉल फॉर अ लॉन्ग पीरियड इन एनी एरिया इज़ कॉल्ड ड्रॉट। जब एक जगह पर बहुत ज़्यादा अरसे तक, लंबे अरसे तक बारिश ना हो तो उसको खुश्क साली यानी कि ड्रॉट्स कहा जाता है और इस ड्रॉट की वजह से वहाँ पर कहत का भी सामना करना पड़ता है। अब उसके इम्पैक्ट्स क्या क्या हैं। वेजिटेशन इज़ ड्राइड ड्यू टू लॉस ऑफ वाटर कंटेंट विच इज़ मोर वल्नरेबल टू फॉरेस्ट फायर। हमारे जो पौधे वगैरह होते हैं वो सारे खुश्क हो जाते हैं क्योंकि पानी वहाँ पर मौजूद नहीं होता। फूड क्राइसिस लीड्स टू हेल्थ